दोस्तों, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5 मुख्तसर लेकिन खूबसूरत अहदीस। हमारे नबी पाक का इरशाद है कि फ़र्ज़ नमाज के सिवा आदमी की बेहतरीन नफल नमाज वो है जो घर में बैठकर पढ़ी जाए। आपने इरशाद फरमाया कि बेटियों को नापसंद ना किया करो, ये तो बड़ी मोहब्बत करने वाली और बहुत ही कदर के लायक हैं। आपने इरशाद फरमाया कि क़यामत इस हाल में कायम हो जाएगी कि एक शख्स लुक़मा खाने के लिए उठाएगा और वो शख्स खा नहीं पाएगा। आपने इरशाद फरमाया कि फजर के वक्त अंधेरे में चलकर मस्जिद आने वालों को क़यामत के रोज़ मुकम्मल नूर की खुशखबरी